जदों रीला बनाउण दे चक्कर दे विच किरदार कईयां दा टिकिया आ देख खालसे दी रीत विलखणी जिथे जमदे पुत धीआं सिखदे ने शस्त्र विद्या ਅੱਜਕੱਲ ਦੇ ਨਿੰਗ ਸਿੰਘ ਜਦੋਂ ਉਦੋਂ ਲੋੜ ਸੀ ਉਦੋਂ ਜੰਗਾਂ ਦਾ ਵੇੜਾ ਸੀ ਅੱਜ ਥਾਂ ਥਾਂ ਤੇ ਮਸਲਾ ਫਸਾ ਲੈਂਦੇ ਆ ਕਦੀ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਕਦੀ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਬਾਣੀ ਨਾਲ ਜੁੜੇ ਨਹੀਂ ਹੋਏ ਇਕੱਲੇ ਸ਼ਸਤਰਾਂ ਨਾਲ ਜੁੜੇ ਹੋਏ ਆ ਮੇਰੀ ਕੋਈ ਪੱਕ ਲਾ ਦੀ ਮੈਂ ਕਲਮ ਮਾਰਾਂਗਾ ਜੇ ਮੇਰੀ ਕਲਮ ਨਾ ਉਹਦੇ ਕੁਛ ਵੱਜਦਾ ਤੇ ਫਿਰ ਮੈਂ ਕਲਮ ਮਾਰ ਦਾਂਗਾ ਪਰ ਜਿੱਥੇ ਕਲਮ ਦੀ ਲੋੜ ਆ ਉੱਥੇ ਕਲਮ ਆਪਾਂ ਚਲਾਵਾਂਗੇ ਪਰ ਜਿੱਥੇ ਸ਼ਸਤਰ ਦੀ ਲੋੜ ਆ ਉੱਥੇ ਸ਼ਸਤਰ ਚਲਾਉਣਾ ਪੈਣਾ ਕੁਝ ਧੀਆਂ ਪੰਜਾਬ ਦੀਆਂ ਹੀ ਨੇ ਜੋ ਇੱਕ ਤਰੀਕੇ ਇਨਫਲੂਐਂਸਰ ਬਣਨ ਦੇ ਚੱਕਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਈ ਵਾਰ ਕੱਪੜਿਆਂ ਤੋਂ ਵੀ ਬਾਹਰ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਚਰਚੇ ਬਹੁਤ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਫਿਰ ਆਪਾਂ ਇਹ ਸੋਚ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਬੱਚੇ ਤੋਂ ਬੱਚੇ ਵੱਡੇ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਆਪਣੇ ਕਹਿਣੇ 'ਚ ਨਹੀਂ ਰਹਿੰਦੇ ਤੇ ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਹੀ ਬੱਚੇ ਦੀ ਸਹੀ ਢੰਗ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਕਿਉਂਕਿ ਵੇਖੋ ਸਕੂਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੱਚਾ ਪੜੂਗਾ ਉਹ ਉਹਨੇ ਸਕੂਲ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਪੜ੍ਹਾਈ ਕਰਨੀ ਇੱਕ ਧੀ ਦਾ ਕਤਲ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਇੱਕ ਪਿਓ ਵੱਲੋਂ ਕੁਝ ਲੋਕ ਉਹਨੂੰ ਆਨਰ ਕਿਲਿੰਗ ਕਹਿ ਰਹੇ ਆ ਕਿ ਧੀ ਮਾਰ ਹੀ ਦਿੱਤੀ ਉਹਨੂੰ ਹੋਰ ਤਰੀਕੇ ਨਹੀਂ ਸਮਝਾਇਆ ਜਾ ਸਕਦਾ ਸੀ ਮੈਂ ਇਹੀ ਬੇਨਤੀ ਕਰਦਾ ਕਿ ਆਪਣੇ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਵਧੀਆ ਚੰਗੇ ਸੰਸਕਾਰ ਦਈਏ ਕਿਉਂਕਿ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਆਰੀ ਨੂੰ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਦਿੰਦੇ ਤੇ ਜਹਾਨ ਨੂੰ ਦੋਨਾਂ ਪਾਸੇ ਆ ਤੱਕ ਅੰਦਾਜ਼ਨ ਕਿੰਨੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਕਲਾ ਸਿਖਾ ਦਿੱਤੀ ਵੀ ਹਜ਼ਾਰੇ ਬੱਚਾ ਹੋ ਗਿਆ ਹੋਣਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਹੁਣ ਤੱਕ ਸਿਖਾ ਸਕੇ ਆ ਆਨਲਾਈਨ ਲਾ ਲਓ ਜਾਂ ਪਿੰਡਾਂ 'ਚ ਜਾ ਕੇ ਸਕੂਲਾਂ 'ਚ ਕਾਲਜਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਹੁਣ ਪਿੰਡ ਹੁਣ ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਪਿੰਡਾਂ ਸ਼ਹਿਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੋਲਾਂ ਆਉਂਦੀ ਰਹਿੰਦੀਆਂ ਕਿਉਂਕਿ ਜਿੱਥੇ ਜਿੱਥੇ ਇਤਿਹਾਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਸਿੰਘ ਲੜਿਆ ਉੱਥੇ ਕੌਰ ਵੀ ਲੜੀ ਹੈ ਇਹ ਐਂ ਤਾਂ ਕਦੀ ਫਰਕ ਤਾਂ ਰੱਖਿਆ ਨਹੀਂ ਗਿਆ ਪਰ ਜਿਹੜੀ ਕੁੜੀਆਂ ਆਉਂਦੀਆਂ ਉਹ ਕਿਸੇ ਵੀ ਧਰਮ ਦੀ ਆ ਜਾਣ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਕਿਉਂਕਿ ਧੀ ਸਭ ਦੀ ਸਾਂਝੀ ਹੈ ਸੋ ਇਸ ਕਰਕੇ ਅਸੀਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਮਨਾ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਸ਼ਸਤਰ ਜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਹੱਥ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈ ਜਾਂ ਤੁਸੀਂ ਇਕੱਲੇ ਹੋ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਵੀ ਖਿਲਾਰ ਦੂਗਾ ਖਾਲੀ ਹੱਥ ਉੱਤੇ ਜਿੰਨੇ ਹੱਥ ਹੋ ਭਾਵੇਂ ਜਿੰਨੇ ਮਰਜ਼ੀ ਤਕੜੇ ਹੋ ਜਦੋਂ ਰੀਲਾ ਬਣਾਉਣ ਦੇ ਚੱਕਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਰਦਾਰ ਕਈਆਂ ਦਾ ਡਿੱਗਿਆ ਆ ਦੇਖ ਖਾਲਸੇ ਦੀ ਰੀਤ ਵਿਲੱਖਣੀ ਜਿੱਥੇ ਜੰਮਦੇ ਪੁੱਤ ਧੀਆਂ ਸਿੱਖਦੇ ਨੇ ਸ਼ਸਤਰ ਵਿੱਦਿਆ ਤਾਂ ਜਦੋਂ ਰੀਲਾਂ ਦਾ ਦੌਰ ਹੈ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਦਾ ਦੌਰ ਹੈ ਉਦੋਂ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਚਰਚਾਵਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ ਕਿ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਭਵਿੱਖ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਧੀਆਂ ਪੁੱਤ ਨੂੰ ਕੀ ਸਿੱਖਿਆ ਦੇ ਰਹੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਅੱਜ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਸੀਂ ਦਿਖਾਵਾਂਗੇ ਕਿ ਖਾਲਸਾ ਅਤੇ ਸਿੱਖੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਭਵਿੱਖ ਨੂੰ ਧੀਆਂ ਪੁੱਤਾਂ ਨੂੰ ਕੀ ਸਿੱਖਿਆ ਦਿੱਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਤਸਵੀਰ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਨਿਰਵੈਰ ਏਡ ਵਾਲਿਆਂ ਬੰਦਿਆਂ ਦੇ ਕੋਲ ਅਸੀਂ ਆਏ ਹਾਂ ਸੰਸਥਾ ਦੇ ਕੋਲ ਆਏ ਹਾਂ ਜੋ ਕਿ ਬਿਲਕੁਲ ਮੁਫਤ ਇਹ ਸਿੱਖਿਆ ਗੱਤਕੇ ਦੀ ਸਿੱਖਿਆ ਸ਼ਸਤਰ ਵਿੱਦਿਆ ਇਹਨਾਂ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਹੱਥਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੇ ਰਹੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜ਼ਹਿਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਾਣਾ ਬਾਣੀ ਅਤੇ ਸ਼ਸਤਰ ਵਿੱਦਿਆ ਭਰੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਗੱਲਬਾਤ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਾਂਗੇ ਤਸਵੀਰ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਹੀ ਹੈ ਤਾਂ ਆਓ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਬਾਈ ਹੁਣਾਂ ਨਾਲ ਚਰਚਾ ਵੀ ਸ਼ੁਰੂ ਬਾਈ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ ਉਹ ਰੀਲਾਂ ਦੀ ਆਪਾਂ ਜਦੋਂ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਚਰਚਾ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਛਿੜਦੀ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਵੀ ਉਹ ਵੀ ਕੁਝ ਧੀਆਂ ਪੰਜਾਬ ਦੀਆਂ ਹੀ ਨੇ ਜੋ ਇੱਕ ਤਰੀਕੇ ਇਨਫਲੂਐਂਸਰ ਬਣਨ ਦੇ ਚੱਕਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਈ ਵਾਰ ਕੱਪੜਿਆਂ ਤੋਂ ਵੀ ਬਾਹਰ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਚਰਚੇ ਬਹੁਤ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਤਾਂ ਇਹ ਸਭ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਦੋਂ ਕੋਈ ਮਾਪੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਛੋਟੀ ਬੱਚੀ ਜਾਂ ਆਪਣਾ ਧੀ ਪੁੱਤ ਛੱਡ ਕੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਤਾਂ ਉਹ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਕਿਹੋ ਜਿਹੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਉਦੋਂ ਦਿਮਾਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਚੱਲਦਾ ਭਾਅ ਜੀ ਗੱਲ ਇੱਦਾਂ ਕਿ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਦੱਸਿਆ ਰੀਲਾਂ ਤੋਂ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਨਾ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਰੀਲਾਂ ਪਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਨਾ ਉੱਥੇ ਵੀ ਬਹੁਤ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਕਮੈਂਟ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਵੀ ਆਹ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਕੀ ਉਮਰ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਹੱਥਾਂ 'ਚ ਕਿਰਪਾਨਾਂ ਫੜਾਤੀਆਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇੱਦਾਂ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਮੈਂ ਹੁਣ ਪਿੱਛੇ ਜੀ ਆ ਬੱਚੀ ਦੀ ਵੀਡੀਓ ਪਾਈ ਸੀ ਉਹ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਨਾਲ ਵਿਊ ਉਹਦੇ ਕਰੋੜ 'ਚ ਗਏ ਹੈ ਤਾਂ ਉੱਥੇ ਕਮੈਂਟ ਆਏ ਹੋਏ ਸੀ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਬਹਿਸ ਕੀਤੀ ਨਹੀਂ ਲੋਕ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਬਹਿਸ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀ ਕੋਈ ਇੱਕ ਲੇਡੀ ਸੀ ਕਹਿ ਰਹੀ ਸੀ ਕਹਿੰਦੀ ਵੀ ਇਹ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਸ਼ਸਤਰ ਫੜਾ ਰਹੇ ਹੋ ਇਹ ਉਮਰ 'ਚ ਸ਼ਸਤਰ ਥੋੜ੍ਹਾ ਫੜਾਉਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਆ ਤੁਸੀਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਗਲਤ ਪਾਸੇ ਜੋੜ ਰਹੇ ਹੋ ਤੁਹਾਡੇ ਚੈਨਲ ਦੇ ਮਾਧਿਅਮ ਰਾਹੀਂ ਅਸੀਂ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਇਹ ਗਲਤ ਨਹੀਂ ਇਹ ਸਾਡੀ ਵਿਰਾਸਤ ਹੈ ਇਹ ਛੇਵੇਂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਸ਼ਸਤਰ ਵਿੱਦਿਆ ਬਖਸ਼ੀ ਹੈ ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ ਇਹ ਅਸੀਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਸਿਖਾਉਂਦੇ ਸਾਡਾ ਸੈਲਫ ਡਿਫੈਂਸ ਹੈ ਕਸਰਤ ਦੇ ਨਾਲ ਸਾਡਾ ਸੈਲਫ ਡਿਫੈਂਸ ਅਸੀਂ ਬਚਾਅ ਕਿਵੇਂ ਕਰਨਾ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਮੁੰਡੇ ਹੁੰਦੇ ਆ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਿੱਖ ਧਰਮ ਦੇ ਮੁੰਡੇ ਹੁੰਦੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਗੱਤਕਾ ਸਿਖਾਉਂਦੇ ਆ ਪਰ ਜਿਹੜੀ ਕੁੜੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਉਹ ਕਿਸੇ ਵੀ ਧਰਮ ਦੀ ਆ ਜਾਣ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਕਿਉਂਕਿ ਧੀ ਸਭ ਦੀ ਸਾਂਝੀ ਹੈ ਸੋ ਇਸ ਕਰਕੇ ਅਸੀਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਮਨਾ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਆਓ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਗੱਤਕਾ ਸਿੱਖੋ ਪਰ ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਅਸੀਂ ਸਿਖਾਉਣ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ ਕਿਉਂਕਿ ਧੀਆਂ ਨੇ ਖਾੜੇ 'ਚ ਆਉਣਾ ਹੁੰਦਾ ਸੋ ਜਿਵੇਂ ਸੀਨੀਅਰ ਵੀਰ ਮਨਪ੍ਰੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਸਾਡੇ ਤੋਂ ਵੀ ਵੱਡੇ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਅਸੀਂ ਵੀਕ 'ਚ 2 ਤੋਂ 3 ਦਿਨ ਆਉਣਾ ਹੁੰਦਾ ਅਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਹੀ ਇੱਥੇ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਮੇ ਮੁੜ ਕੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਦੇਖਣਾ ਕੋਈ ਵਾਧ ਘਾਟ ਗੱਲ ਨਾ ਹੋਏ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਹੈ ਇਸ ਕਰਕੇ ਅਸੀਂ ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਤਕਰੀਬਨ ਬਨੂੜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਾਸਮਾ ਪਿੰਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਟੀਮ
तैयार कर चुके हैं। कल तो ही कबूलपुर घनौर हल्के जिम्मे कह दिता कि सिर्फ कृपाना फड़ाई जा रहे हो छोटे बच्चों के हाथ के जाहिर जी गल है कि जदों कोई कृपान फड़ता या सिर ते दस्तार सजाउंदा तां बाणे नाल भी जुड़ रहा बाणी नाल भी जुड़ रहा होर भी तो कई गल्लां उहदे नाल जुड़ रही जदों इस माहौल दे विच बच्चा आउंदा। सही गल है जी, तुसीं बड़ा वधिया क्वेश्चन कीता क्योंकि बाणी ते बाणे नाल ही जोड़न दा साडा कंसैप्ट है। तुसीं हुण देखिया बच्चियां ने बाणे पाए तैयार बर तैयार है शस्त्रधारी भी, जे इन्हां नूं रस्ते च कोई 10 बंदे भी घेरदे आपणा बचा आप कर सकदे आ, किसे ते थोड़ा भी किसे नूं आवाज़ मारनगे तुसीं आ जाओ नाले घरे। जदों दिमाग दे विच तां आउंदा ही होगा बच्चों के फिर भी इह बाणा क्यों आ जा इस तरीके मैं हुण दस्तार क्यों सजाई है जा इह गतका कित्थों आया क्यों, कोई सवाल आउंदे फिर बंदा जुड़दा तो है बई उस चीज़ दे नाल किते ना किते। हाँ जी जरूर जी, वाहिगुरू जी का खालसा वाहिगुरू जी की फतेह जी। असीं पिंड बणावसी तो बनूट तो निर्वैर एड संस्था का मतलब चला रहे हैं। साढ़े मतलब कई सालों तो सीगा भी असीं लंगर लाने बत्ती होस्पिटल च, फिर हौली हौली टीम वालों होया भी जिहड़ा दौर चल रहा काफ़ी माड़ा आ नशियां च पै रहे ने बच्चे, फिर सानू सीगा भी असी कुछ यही थोड़ा वखरा करिए भी बच्चों बाणी नाल ते बाणे नाल जोड़िए। फिर असी राबता किया उस्ताद जी नाल राजपुरे तो भी असी खाड़ा इदा खोलना आ, तो जिन्ना भी होया इन्होंने साड़ी मतलब मदद की आ सानू मतलब गाइड किया भी आदा इदा करिए आप तरीके है ना। स्टार्टिंग से सानू काफ़ी दिक्कत आई जी, जिदा सीगा भी छोटे बच्चे शायद सट फेट ना लग जाए, गुरु महाराज की बड़ी मेहर सी भी कदे सानू इदा का लांभा नहीं आया किसी माँ बाप का। ईवन आप पिछले 5-6 महीनों तो पेज चला रहे हैं किसी मतलब माड़ा कमेंट नहीं आया सानू भी तुसी की कर रहे हो, मतलब हरेक हरेक वर्ग का सानू उत्साहित करता है भी हाँ चंगे पासे लगे हो तुसी। हाँ जी, मैं कुछ कुछ सवाल होर भी करांगा, मान लो जिहड़े कई होरां धर्मां तों भी लोक जेकर देखदे ने जिवें बाई ने अगे कहा कि कोई कमेंट भी कर दिंदा भी न्याणे दे हत्थे शस्त्र फड़ा रहे हो या कुछ, तां पहलां तां आपां शस्त्रां बारे ही जाणांगे कि किहड़े किहड़े शस्त्र इत्थे या किस किस चीज़ दे नाल इत्थे प्रैक्टिस करदे ने। सर मोस्टली जदों आपां किधरे क्लास शुरू करदे हां ते उस तों पहलां तां आपां जी पैंतरा जिहड़ा साडा हुंदा जिहड़ा बुढ़ली साडी जिहड़ी खेड आरंभ हुंदी जिथों दी, क्योंकि कोई भी चीज़ आपां सिखदे हां जिवें इंग्लिश सीखनी है तो आपां नूं ABC जरूरी है, जे पंजाबी सीखना तो आपां नूं उड़ाड़ा जरूरी है, तो जे आपां गतका सीखना तो सब तो पहला सानूं चार पैरी पैंतरा जरूरी है, तो सब तो पहला चार पैरी पैंतरा बच्चों नूं सिखाया जाता, तो चार पैरी पैंतरे तो बाद फिर आपां स्टिक दे नाल बच्चों नूं जिहड़ी लकड़ दी स्टिक हुंदी आ सब तो पहला लकड़ दी स्टिक नाल शुरुआत की जाती है, उहदे नाल जिहड़ा अटैक डिफेंस दी गेम हुंदी है उह आपां दसदे हां बच्चों नूं किवें अटैक करना किवें रोकना, क्योंकि साडी गेम दा जिहड़ा कंसैप्ट आ उह मारन दा ते रोकण दा है, कि मार हर किसी का पर आपां सिखना रोकना है जी। ठीक है जी, तो हुण जे आपां नवें बंदे नूं फड़ा दी हुण असीं सिखे होए आ नवें बंदा सानूं मार दूगा, इस करके जे आपां नूं रोकना आउंदा ते आपां बचा कर सकते हैं, इस करके सब तो पहली जिहड़ी साडी गेम होंदी आ उह होंदी है जी पैंतर, पैंतर तो सिखा के फिर आपां स्टिक चकदे हां, स्टिक दे नाल उह नाल जिहड़ा साडा पहली गेम होंदी आ रोको ते ठोको दी जिहड़ी गेम होंदी आ अटैक ते डिफेंस दी, ते उस तो बाद जिवें उह बच्चा ना उह हत्थ बहि जांदा फिर उस बाद ढाल कृपान हो जांदी आ, डांग हो गई चक्कर हो गए खंडा हो गया बरछा हो गया बाना हो गया बागनखा हो गया, जिवें जिवें शस्त्र जिवें जिवें बच्चे की आपां देखदे हां भी उह किवें किवें प्रैक्टिस कर रहा ते किवें उहदा हत्थ चल रहा उस हिसाब नाल फिर असीं उहदी प्रैक्टिस दी जिहड़ी तैयारी अगे बना के उहनूं दसदे हां। पुत ज़्यादा आउंदे जां धीआं ज़्यादा आउंदियां, कौन ज़्यादा आउंदे हुण तक तुसीं कई शहरां च जेकर सिखा रहे हो तां कुड़ियां भी बराबर भेजदे आ मापे? मोस्टली ज़्यादातर मुंडे आउंदे आ, ते बाकी आ भी जिहड़े घरानियां नूं पता आ भी साडी इह विरासत आ सिखणा चाहीदा उह अपने बच्चे नूं भेजदे आ, पर इत्थे सानूं बहुत वधिया लगा ते असीं आ कबूलपुर भी शुरू कीता नाले अपने पिंड ते उत्थे भी बच्चियां बहुत आ, पर असीं जिथे भी जाने भी साढ़े वड्डे वड्डे प्रोग्राम होंदे आ जिवें असीं महाराष्ट्र चल गए या UP विच गए या किधर भी जाने आ, साडा सब तो पहला मेन मोटिव यही हुंदा भी असीं अपनी भैणां वास्ते कुछ कर सकीए, असीं इह नहीं कहिंदे भी हो अदर स्टेट दीआं जिहड़ियां भैणां उह गतका सिखण, असीं कहिंदे मार्शल आर्ट कोई भी सिखण चाहे उह टाइकवांडो सिखण चाहे उह अपना कराटे सीख लैन जां उह साडा गतका सीख लैन, भैणां जरूरी है क्योंकि स्कूलों के कॉलेजों के आपां सदा उहनां नाल नहीं जांदे। ठीक है जी, अहीं चाहुंदे आ कि उह जदों भी जाण उहनां नूं इक इस चीज़ का अहसास होवे भी उहनां कोई मार्शल आर्ट हैगा आ भी कोई अगर उन्होंने कोई तंग करता तो वह उस चीज़ में लड़ सके, इस करके साड़ी बेनती ज़्यादा रही है कि कुड़ियों ज़्यादा तो ज़्यादा प्रेरित किया जाए कि प्रे मार्शल आर्ट वाले पास या गतके वाले पास जरूर आन, मैं परिवारों को भी यह बेनती करूँगा कि वो बच्चियों गतके नाल जरूर जुड़न जी। हाँ, क्योंकि जिथे जिथे इतिहास के भी सिंह लड़िया उत्थे कौर भी लड़ी है, ये ऐ तो कभी फर्क तो रखा नहीं गया, तो अज तक खास तौर पर जरूरत भी आ भाई। एक मुद्दा
हालांकि चर्चा के हूँ होया जे इस उत्ते बड़िया सारिया गल् चल रही ने कि एक धी का कतल किया गया एक प्यो वालों कुछ लोग ऑनर किलिंग कह रहे हैं कि धी मार ही दिती उन्होंने होर तरीके नहीं समझाया जा सकता सी। मैं इसलिए ये गल इत कर रहा क्योंकि टिप्पणियां करने वाले ये कर रहे हैं कि वो पंजाबियों से गल लिया रहे हैं या कौम से गल लिया रहे हैं उन्होंने लोगों को कोई जवाब देना चाहोगे भी ये सारी कॉन्ट्रोवर्सी को लेकर कॉन्ट्रोवर्सी जो आप जो देखते हैं ना जी जो आप अपने परिवार के रहने जी जो तक आप बाणी नाल नहीं जुड़ते जो तक अपने मूल मंत्र नाल नहीं जुड़ते जो आप अपने गुरमंत्र नाल नहीं जुड़ते तो फिर आप सोच लें कि जो बच्चे व्डे हो जाते हैं अपने कहने च नहीं रेंदे तो जो आप शुरुआत ही बच्चे की सही ढंग नहीं की क्योंकि वेखो स्कूल दे विच बच्चा पढ़ूगा वो उन्हें स्कूल के हिसाब न पढ़ाई करनी है पर जदों आप अपने घर घर के शुरू करांगे ना तो जिवें अपने वड्डे बजुर्ग ने जिवें अपनी दादियां हो गई या अपने माँ प्यो हो गए उन्होंने आप चाहिए कि सब तो पहले उन्होंने मूल मंत्र ना जुड़िया जाए गुरमंत्र ना जुड़िया जाए जो गुरमंत्र ना तो मूल मंत्र ना बच्चा जुड़ जूगा ना तो तुम लाजमी मन के चलो कि वह वड्डा होकर कभी गलत पासे नहीं जाऊगा। मैं यही बेनती करना कि अपने बच्चे आप वध तो वध वधिया चंगे संस्कार देिए क्योंकि कहें आर्मी एक पासे दिंदे तो जहान दोनों पासे आ हुण भाई साहब कह रहे थे ना अं गतके की वीडियो पाने सानू गतके वीडियो से ही कमेंट गलत होंगे वो करने वाले भी अपने होंगे आप कह आप कभी अज तक किसी पलट जवाब नहीं दिता ठीक है जे अं बच्चों इस पासे जोड़ रहे हैं तो कहे अज तो जमाना जी कलम का है ठीक है जी देखो मैं तो मनता जी जे पुराने टाइम की गल कर दी जो सिखा दे बड़े जुलम होंगे कलम खोई तो नहीं है देखो कलम की गल करते कलम कलम का जमाना है मेरी कोई पग ला दी जी मैं कलम मारूंगा ठीक है जी जे मैं जे मेरी कलम ना वो कुछ बजता तो फिर मैं कलम मार दाँगा जी पर जिथे कलम की लड़ है उत्थे कलम आप चलावे पर जिथे छत्र की लड़ है उत्थे छत्र चलाना पैना जी बिल्कुल बिल्कुल तो जदों जाने के माहौल स्थिति वह जी बन जाए तो फिर शस्त्र होना जरूरी है बाकी इन्होंने बच्चों तो कलम तो कोई खूह नहीं रहा इन्हों पढ़ाई सिक्ख्या शब्द नाल तो नाल दी नाल जुड़िया ही जा रहा बाणी नाल भी जुड़िया जा रहा तो बई एक मैं अगे एक अखाड़े दे विच गया जिथे अजकल बहुत थोड़े रह गए पहलवानी सिखाते उत्थे सवाल मैं इतने भी करना चाहूँगा कि उ जी टिप्पणी थोनू की गई सी कि बच्चों के हाथ हथियार फड़ा रहे हो तो या शस्त्र फड़ा रहे हो तो इन्हों कि वो सहजता भी दिती जा रही है नाल के इहदी वरतों कदों करनी है कि नजायज़ वरतों नहीं करनी पहलों नहीं कर देनी या किवें इसनू वरतना किवें बिल्कुल जी असीं कदी भी किसी नूं जदों गतका शस्त्र विद्या सिखाई तुसीं सड़ते ला लो अज सानूं 17 साल हो गए 17 साल चाहे कदी अज तक किसी ते शस्त्र नहीं चकिया क्योंकि सानूं सानूं लोड़ ही नहीं पई क्योंकि गुरु महाराज का बाणा तो गुरु महाराज के शस्त्र विद्या के जो आप तैयार पर तैयार होने ना मैं तुम्हें एक गल दस शस्त्र विद्या जो शस्त्र है एक करामात है शस्त्र जो तुहाडे हाथ दे विच है या तुसीं कल्ले हो कल्ले हो आपणू कोई भी खिलार जूगा खाली हाथों तुसीं ने हथियो भावें जिन्ने मर्जी तकड़े हो जे तुसीं कल्ले हो ने तुहानूं 10 जणे पै गए तुसीं कख नहीं कर सकते पर जे तुहाडे हाथ विच शस्त्र है कि 100 बंदा भी खड़ा ना तुहानूं तुहाडी वाह वाल नहीं चकूगा ये सतगुरु ने कहा इस मतलब कि इस सिद्धांत को आप लैके चलते हैं आही कभी अज तक किसी बच्चे ये नहीं कहा भी तुम अज शस्त्र विद्या सीख गए हो तो हुण तुम जो मर्जी करो पर असी कभी किसी ने डकिया भी नहीं कि तुम शस्त्र विद्या सीखी तो कभी यूज भी नहीं करनी जो लोड़ पई उदो यूज करनी असी कभी यह नहीं कहते भी हुण तुम सीख लिया भी जो दिल करता करो ना जे मतलब कि उन्होंने एक स्पोर्ट्समैन के हिसाब से सिखाई दा तो उन स्पोर्ट्समैन के हिसाब नहीं चलने को कही भी कभी यह नहीं किया भी हाँ हूँ तुम शस्त्र विद्या सीख ले कृपाना चलानिया सीख गए हो जो कोई माड़ा मोटा बोलते तो घुमा दो नहीं भी जो लोड़ पवे किसी लगता भी कोई किसी पर दबाव पा रहा या किसी पर कोई धक्का कर रहा फिर आप लाजमी जरूर है ये आप मोस्टली बच्चों दसी दा जी एक बेनती थोड़ी जी मैं करनी सी मैं ना एक मीडिया च होर भी चैनल च सुन रही वो हथियार दस रहा सी तुसी भी पहला हथियार क्या बाद च शस्त्र पर एक बेनती हथियार नहीं हैगे ये शस्त्र है हथियार अलग चीज है क्योंकि जो आप मीडिया च हथियार कहने ना तो सारे देखते हैं भी की हथियार है ये शस्त्र है महाराज ने इन्हों पीर कहा है भी ये पीर है ये तो अपन विरासत च मिले हैं रखने हैं छेवें पातशाह तो मिले इस करके बेनती है भी हथियार नहीं शस्त्र एक एक बहुत सारे सोशल मीडिया से बुद्धिजीवियों के इंटरव्यू होंगे रहेंगे ने या कोई होर चर्चावान होंगे ने कहते हैं खास तौर पर निहंग सिंह यह गल उन्होंने कई बार कही आ कई इंटरव्यू में तुम्हें भी सुनी होगी भी अजक निहंग सिंह जो उदो लोड़ सी उदो जंगा का वेड़ा सी अज थां थां मसला फसा लेंगे कभी किसी कभी किसी बाणी जुड़े नहीं हुए कल शस्त्रां जुड़े हुए है नहीं जी जिहड़ा तो बाणी बाणे नाल जुड़िया ना असली निहंग है वह तो कोई ऐदा तो मसला अड़ाउंदा ही नहीं हुण तुसीं इह देखो भी जिवें हुण बाणी बाणे वाला सिंह है तुसी देखोगे पिछे जी एक शरदाई का
लाया हुआ सी लंगर मोहाली बंदे चंडीगढ़ सिंह ने उन्हें धक्का किया जा रहा है। वो हुण जे तुसी कहो गे भी उदे नाल जे खड़ रहे हैं कुछ कर रहे हैं तो आप कहांगे भी धक्का हो रहा है एक सिंह दे नाल, ठीक है ना। तो आप किवें कह दांगे भी वह सिंह गलत है बाणी बाणे वाला, ये तो कहदियां गल्लां है भी लोग कहने भी बाणी बाणे वाले बड़े सिंह चढ़दी गलाले हैं सानू मिलते हैं जिन्हों का जीवन बहुत है, महाकाल सिंह है बहुत चढ़दी गलाले सिंह है, इदा का कोई चक्कर नहीं भी जो कोई सिंह कोई माड़ा है, सारे सिंह चढ़दी गलाले दल पंथ वाले हैं क्योंकि वह तो पुराने असी तो हुण शुरू किया वो पुराने दल पंथा च रहे हैं, उन्होंने तो सब ने साडे नाल भी ज्यादा मर्यादा पता है, इस करके सब सिंह चढ़दी कला च कोई इदा की गल नहीं है। कोई स्नेहा बई जी मापियां नू जिहड़े खास तौर पर नवे दौर के नवे मापे ने जां जिहड़े नवे मापे बने हुण जिन्हां दे न्याणे हाले छोटे ने तां उन्हां नू कोई स्नेहा देना? वेखो जी चाहे नवे मापे बन रहे ने जां पुराने मापे ने जां अगे वाले बनने वाले ने, मैं तो एको गल कहूँगा जी जदों तक असी गुरु महाराज की शरण जाके महाराज की बाणी नू या महाराज के बाणे नू धारण नहीं करते उदों तक असी अपनी जिंदगी दे विच या अगे जाके किसी नू गरंटी नहीं दे सकते कि साडा अगला जीवन कहो जिहा होना, ठीक है। पर इस करके परिवारों को यह बेनती करांगे कि वध तो वध बच्चों नू बाणी दे नाल जोड़िया जाए, गुरु घर लैके जाया जाए। आ जिहड़ी शस्त्र विद्या ना जी, शस्त्र विद्या जदों बंदा बच्चा जो सीखना शुरू करता है शुरुआत में बेशक उन्होंने औखा लगता हो या कुछ हो पर जो तो बेसिकली जो तो एक बार लह बन जाती है ना तो बच्चों के मन के उत्साह इन्ना क हो जाता कि वह बच्चा फिर बाणी तो रह नहीं सकता साढ़े खड़े हूँ भी भजे भजे आने। हाँ हूँ हिसाब ला लो भी सानू 15 साल हो गया खेडद, तो 15 सालों के अभी 2017 तो कॉम्पीटिशन खेलने शुरू किए नवैर खालसा गतका गुरु पराजपुरा ने 2017 तो लैके 2023 तक 150 कप जित लिया है, तो वो कई कप होने जे एक दो आप कह दी जो सैकंड हो गए थर्ड हो गए बाकी मर्द कृपना फस्ट प्राइज जीते जाए। हूँ तक अंदाजन किन्ने बच्चों ये कला सिखा चुके? हूँ तक अंदाजन तो आप नहीं याद हैगा भी हजारे बच्चा हो गया होना जिन्होंने हूँ तक सिखा सके, ऑनलाइन ला लो या पिंड जाके स्कूलों कॉलेजों के जाके या हूँ पिंड हूँ अलग अलग पिंड शहर के कॉल आती रही असं जाते हैं, तो बस यही बेनती करा परिवारों के वध तो वध आप बाणी ना बच्चों जोड़िए तो शस्त्र विद्या ना जोड़िए, असी हमेशा तत्पर हाँ सानू किधरे भी कोई बुलाउंदा कोई खर्चा किसी तरीके अज तक किसी तो नहीं लिया, पर यह होंगे भी कई बार जो दूर जमें जाना होंगे तो फिर सानू जो आन जाना होंगे वह भी जो बुलाउंदा उन्होंने पता होंगे वह उस हिसाब कर देंगे, कभी आप कभी किसी तो ज़्यादा वो डिमांड नहीं रखी है भी गुरु महाराज की कृपा ना सब चढ़ती कला हो जाता है। कोई संपर्क तुसी नंबर कोई कॉन्टैक्ट नंबर कुछ? हाँ जी हाँ साडा जो फेसबुक ते इंटरनेशनल निर्वैर खालसा गतका ग्रुप है जी, तो अपना इंस्टाग्राम से भी निर्वैर खालसा गतका ग्रुप है, तो साडा कॉन्टैक्ट है जी 8699442729 भाई साहब अपना नंबर बोल दो 9780235702। एक तुहाडे चैनल राही माध्यम राही बेनती करना चाहुंदे आ कि सानू ना बहुत फोन आउंदे आ जिवें किसी बच्ची ने सीखना उन्हां दे मापियां दे या किसी भी साड़ी बच्ची ने गतका सीखना है, सो उन्हां सारयां असी एक बेनती करते हैं भी एक परसन लई नहीं असी आ सकते, तुसी अपने इलाके दे विच घट्टो घट 15 तो 20 बच्चे करो। अच्छा कहिंदे कि इंडिविजुअल घर है भी सानू आ जाओ क्योंकि साडे कोल इन्ना समा नहीं क्योंकि इत्थे असी 4 सिंह आए हैं, ठीक है हुण आपां अज समा इत्थे ही लग गया, कल दी साडी क्लास होर किधरे है क्योंकि असी जे किधरे जाणा है ना पिछे जी असी भाई साहब किन्नी दो मेरे ख्याल दो 3 साल पहलां दी गुजरात की गल है, गुजरात असी कैंप ला गए 125 बच्चा सी, नेपाल दे विच कैंप लाया महीने का उत्थे 60 बच्चे सी, क्योंकि हुण जे कोई परसन के भी मेरी धी ने सीखना तुसी मेरे इलाके जाके कल्ले नूं सिखाओ, आप चाहते हैं कि तुसी उत्थे गुरुद्वारा साहब च गल करो उत्थे बच्चे करो 15-20 वध जिन्ने मर्जी 100-150 हो जाण फिर साडे नाल संपर्क करो असी कोई ना कोई सिंह भेजांगे असी भेजांगे तुहाडे तों सिर्फ खर्चा लवांगे आन जाण दा तेल दा, इस करके मैं बेनती करना चाहना भी कल बच्चे असी नहीं घर घर जाके सिखा सकते, ऑनलाइन साडा सीख सकते ऑनलाइन क्लासां जिहड़ी दिंदे आ ऑनलाइन साडे नाल जुड़ सकते हो भी जे इनविजिबल असी आप समा कट के जाइए औखा होंगे क्योंकि जिथे असी 60 बच्चों कवर करना फिर एक जन कवर करिए थोड़ा जहा सू औखा हो जाता। हूँ तक बी कि कंट्रिया जिम्मे बी दस रहे नेपाल या होर कितने कितने जा असी जी नेपाल गए सिंगापुर गए मलेशिया गए जी, तो नेपाल के गुरु नानक महाराज इतिहासिक स्थान ने तो उतों की सू सोसायटी ने किसी ने हायर किया थोड़ा टाइम तो काफ़ी टाइम उत्थे सही सेवा की है, तो वो सिलसिले के असी काफ़ी बार नेपाल गुरु नानक महाराज जी के जन्म दिहाड़े से अं 2-3 बारी उत्थे गतका खेडन गए तो सिंगापुर तो मलेशिया गए जी। जी जी बिल्कुल तो बई हुणां दे विचार तुसी सुने ने कमेंट सैक्शन के तुसी भी अपने विचार रख सकते हो तो संपर्क भी देता उन्होंने फेसबुक इंस्टाग्राम पेज भी दसे ने जे तुसी भी अपने बच्चों भावें वह न्याणे ने या वड्डे ने सिखाना चाहते हो गतके जोड़ना चाहते हो बाणी बाणे जोड़ना चाहते हो तो तुम पहुँच कर सकते हो इन्हों तक बेनती उन्होंने कर ही दी है थोड़े तक, तो बई
बहुत वधिया लग्या थोड़े नाल गल करके इत्थे आए आ ते बहुत तुसीं वधिया सेवा कर रहे हो बच्चे ते असीं उम्मीद करदे आ कि होर भी लोग थोड़े नाल जुड़नगे। सति श्री अकाल पुत्त, की नाम तुहाडा? वाहेगुरु जी का खालसा वाहेगुरु जी की फतेह। मेरा नाम हरनूर कौर है। ते पुत्त किन्ना टाइम हो गया इत्थे तुसीं गतका सिखदे हो? किन्ना टाइम हो गया? 4 महीने हो गए। अच्छा, 4 महीने हो गए ते मजा आउंदा के घर दे तक ना भेजदे के आपे जी करदा वी अज मैं जाना ही जाना टाइम हो गया? आपे जी करदा। अच्छा जी, ते होर भी थोड़े नाल मित्र साथी जिहड़े हैगे ने कोई क्लास च पढ़दे ने बच्चे नाल दे आंढी गुआंढी भी आउंदे? ना जी, आंढी गुआंढी ते नहीं आंदे, मेरी भैन आंदी है। जी जी, गल सुना दो। शब्द थिर कर बैसो हर जन प्या रे सतगुर तुम रे काज सवारे। थिर कर बैसो हर जन प्या रे सतगुर तुम रे काज सवारे। दुष्ट दूत परमेश्वर मारे दुष्ट दूत परमेश्वर मारे। वाहेगुरु जी का खालसा वाहेगुरु जी की। ਧੰਨਵਾਦ ਪੁੱਤ। ਉਮਰ ਕਿੰਨੀ ਹੈ ਤੁਹਾਡੀ? ਏਜ ਕਿੰਨੀ ਹੈ? 9 ਸਾਲ। 9 ਸਾਲ ਦੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ। ਤਾਂ ਇਹ ਤਸਵੀਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਜਿੱਥੇ ਛੋਟੇ ਛੋਟੇ ਬੱਚੇ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਅਤੇ ਨਿਰਵੈਰ ਜਿਹੜੀ ਸੰਸਥਾ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਚਲਾਈ ਹੋਈ ਆ ਉਹ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਸ਼ਸਤਰ ਵਿੱਦਿਆ ਦਿੰਦੀ ਹੈ।